नमस्कार दोस्तों बच्चों के लिए एक कहाणी सुनाऊंगा आज ये कहाणी घर में जो छोटे बच्चे हैं उनको जरूर सुनाना दोस्तों छोटी सी कहाणी है कहाणी सुनने से बच्चों का ज्यान बढ़ता है और कहाणी सुनते सुनते वो हुकारे भरते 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 बह और भैंस चिडिया और भैंस की ये कहानी है तो दोस्तो बच्चो एक थी चिडिया और एक थी भैंस दोनों में पक्की पक्की दोस्ती थी तो एक दिन भैंस जो है पेड़ के निचे बैठके और अपना भई जुगाली कर रही थी अपना मुँँ से मुँँ चला रही थी और उपर चिडिया बैठी थी पेड़ के उपर चिडिया न भई उपर से कर दी बीट और वो बीट बैंस के सींग के बीच में आगे गिरी छपाक बैंस न गुश्य में आखे देख्या भई उपर चिडिया बोली मुझे क्या पता मैंने तो कर दिया तो बहाइस कहने लगी ठीक है तुने मेरे उपर किया मैं तेरे उपर करूंगी तो चिडिया भई आई और आगे जमीन में बैठे ले ठीक है बात बराबर हो जाएगी अब भाई भाई भैंस ने उठाई पूँच और इतना गोबर कर दिया गदा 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 गद तो बच्चो चिडिया उसके नीचे दबगी चिडिया उसके नीचे दबगी तो एक कववा है यह सारा नजारा देख रहा था पेड़ पेटा साइड में बैंस तो साइड में एक तरफ चली गई, कववा आया और गोबर के अंदर फचाक से चिडिया को निकाल लिया और ले जाके नदी के किनारे बिठा बैठके कहने लगया चिडिया चिडिया मैं तो तुझे खाऊंगा बोली अरे गोबर में सनी पड़ी हूँ मुझे खाएगा या इस गोबर को खाएगा पहले मुझे दो तो ले पानी में कववा बोले बात तो ठीक है कववा गया और उसे पानी के अंदर चौट से ऐसे गुमा के पानी के अंदर उसे दो दिया फिर कहने लेगा चिडिया चिडिया मैं तो तुझे अब खाऊँगा अब तु बिल्कुल साफ होगी बोली अरे सूखने तो दे पहले गिल्ली को क्या खाएगा सारा तो पाणी भरा पड़ा है मेरी पंक में बोला अच्छा हाँ ये भी बात सही है उसने ले जाके चिडिया को एक छट के पास में जाके उपर बिठा दिया बोला अब धूप लग रही है तेरे उपर तु पांच मिनट में सूख जाएगी अब भी चिडिया बहुत चलाग थी जैसे ही वो सूखने लगी तो वो कव इसे बोली अरे उदर देख वो क्या है कव वो उदर देखने लगा और चिडिया एक दम जे फर ले थी उड़गी अब भई चिडिया चलीगी अपने घर और कवा करता रहेगा काउं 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 तो भई ओड कानी दम्मक दानी मोर काना हरिया शाना गुड नाइट बच्चो गुड नाइट दोस्तो वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद दोस्तो राम राम दोस्तो शोब रातरी